श्री गुरु चरण सरोज रज। निज मन मुकुर सुधार। बरनउँ रघुबर विमल जसु। जो दायक फल चार। बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिरउँ पवन कुमार। बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेश विकार। विष्णु कहा अस बिहसि तब बोलि सकल दिशिपाल। बिलग बिलग होई चलहु सब निज निज सहित समाज। तब विष्णु भगवान ने सब दिक्पालों को बुलाकर हंसकर ऐसा कहा। सब लोग अपने अपने दल समेत अलग अलग होकर चलो। बर अनुहारी बरात न भाई हंसी करे हहु परपुर जाई। विष्णु बचन सुनि सुर मुसुकाने निज निज सेन सहित बिल गाने। हे भाई, हम लोगों की यह बारात वर के योग्य नहीं है। क्या पराए नगर में जाकर हंसी कराओगे? विष्णु भगवान की बात सुनकर देवता मुस्कराए और वे अपनी अपनी सेना सहित अलग हो गए। मन ही मन महेश मुस्काहि हरि के बिंग बचन नहीं जाहि। अति प्रिय बचन सुनत प्रिय केरे भृंगी प्रेरि सकल गण टेरे। महादेव जी यह कहकर यह देखकर मन ही मन मुस्कराए। मन ही मन मुस्कराते हैं कि भगवान विष्णु भगवान के व्यंग्य वचन दिल लगी नहीं छूटते। अपने प्यारे विष्णु भगवान के इन अति प्रिय वचनों को सुनकर शिव जी ने भी भृंगी को भेजकर अपने सब गणों को बुलवा लिया। शिव अनुशासन सुनि सब आए प्रभु पद जलज शीस तिन्ह नाए। नाना वाहन नाना बेशा बिहसे शिव समाज निज देखा। शिव जी की आज्ञा सुनते ही सब चले आए और उन्होंने स्वामी के चरण कमलों में सिर नवाया।
तरह तरह की सवारियों और तरह तरह के वेश वाले अपने समाज को देखकर शिवजी हंसे। को दिन को मुखहीन विपुल मुख काहू, बिनु पद कर को बहु पद बाहू। विपुल नयन को नयन विहीना, हृष्ट पुष्ट को अति तन खीना। कोई बिना मुख का है, किसी के बहुत से मुख हैं। कोई बिना हाथ पैर का है, तो किसी के कई हाथ पैर हैं। किसी के बहुत आँखें हैं, तो किसी के एक भी आँख नहीं है। कोई बहुत मोटा ताजा है, तो कोई बहुत ही दुबला पतला है। तन खीन को अति पीन पावन, को अपावन गति धरें। भूषण कराल कृपाल कर सब, सद्य सोनित तन भरें। खर स्वान सुअर श्रीकाल मुख गण, बेश अगणित को गणय। बहु जिनस प्रेत पिशाच जोगी जमात, बरनत नहीं बनय। कोई बहुत दुबला, कोई बहुत छोटा, कोई पवित्र और कोई अपवित्र वेश धारण किए हुए है। भयंकर गहने हैं, भयंकर गहने पहने, हाथ में कपाल लिए हैं, और सब के सब शरीर में ताज़ा खून लपेटे हुए हैं। गधे, कुत्ते, सूअर और सियार के से उनके मुख हैं। गणों के अनगिनत वेशों को कौन गिने। बहुत प्रकार के प्रेत, पिशाच और योगिनियों की जमातें हैं। उनका वर्णन करते नहीं बनता। नाचहि गावहि गीत, परम तरंगी भूत सब। देखत अति विपरीत, बोलहि बचन विचित्र विधि। भूत प्रेत नाचते और गाते हैं। वे सब बड़े मौजी हैं, देखने में बहुत ही बेढंगे जान पड़ते हैं और बड़े ही विचित्र ढंग से बोलते हैं। जस दूलहु तस बनी बराता, कौतुक विविध होहि मग जाता। यहाँ हिमाचल रचेउ बिताना,
अति विचित्र नहीं जात बखाना। जैसे दूल्हा है वैसी ही बारात बन गई है। मार्ग में चलते हुए भांति भांति के कौतुक तमाशे होते जाते हैं। इधर हिमालय ने ऐसा विचित्र मंडप बनाया कि जिसका वर्णन नहीं हो सकता। शैल सकल जहाँ लगी जग माही, लघु विशाल नहीं बरनि सिराही। बन सागर सब नदी तालावा, हिमगिरि सब कहूँ नेवत पठावा। जगत में जितने छोटे बड़े पर्वत थे, जिनका वर्णन करके पार नहीं मिलता, तथा जितने वन समुद्र नदियाँ और तालाब थे, हिमाचल ने सबको न्योता भेजा। काम रूप सुंदर तन धारी, सहित समाज सहित बर नारी। गए सकल तुहिना चल गेहा, गावहि मंगल सहित सनेहा। वे सब अपने इच्छानुसार रूप धारण करने वाले, सुंदर शरीर धारण कर सुंदर स्त्रियों और समाजों के साथ हिमाचल के घर गए। सभी स्नेह सहित मंगल गीत गाते हैं। प्रथम ही गिरि बहु गृह संवराए, जथा जोगु तहाँ तहाँ सब छाए। पुर शोभा अवलोकि सुहाई, लागै लघु बिरंचि निपुनाई। हिमाचल ने पहले ही से बहुत से घर सजवा रखे थे। यथायोग्य उन स्थानों में सब लोग उतर गए। नगर की सुंदर शोभा देखकर ब्रह्मा की सारी रचना चातुरी भी तुच्छ लगती है। लघु लाग विधि की निपुणता, अवलोकि पुर शोभा सही। वन बाग कूप तड़ाग सरिता, सुभग सब सक को कही। मंगल विपुल तोरण पताका, केतु गृह गृह सोहहि। वनिता पुरुष सुंदर चतुर छवि, देखि मुनि मन मोहहि। नगर की शोभा देखकर ब्रह्मा की निपुणता सचमुच तुच्छ लगती है।
वन, बाग, कुएं, तालाब, नदियाँ सभी सुंदर हैं। उनका वर्णन कौन कर सकता है। घर घर बहुत से मंगल सूचक तोरण और ध्वजा पताकाएं सुशोभित हो रही हैं। वहाँ के सुंदर और चतुर स्त्री पुरुषों की छवि देखकर मुनियों के भी मन मोहित हो जाते हैं।